कभी नोटिस किया ट्रांसफार्मर से आवाज आती है बिना फैन के। लोग सोचते हैं ये फॉल्ट है, पर सच कुछ और ही है। जब ट्रांसफार्मर में एसी सप्लाई आती है तो उसका आयन कोर मैग्नेटाइज डीमैग्नेटाइज होता है। इस प्रोसेस को कहते हैं मैग्नेटोस्ट्रिक्शन, जिसमें आयन थोड़ा थोड़ा वाइब्रेट करता है। ये वाइब्रेशन ही हवा में साउंड बना देती है, जिसे हम हमिंग साउंड कहते हैं। अगर साउंड ज्यादा लाउड हो तो समझो लूज कोर या ओवरलोड हो सकता है। अब जब भी ट्रांसफार्मर बोले, समझो साइंस बोल रही है। सब्सक्राइब फॉर रियल इलेक्ट्रिकल नॉलेज।